Good evening, everyone. Myself, Tata Tatak, the General Secretary of Arunachal Democratic Party. Today we have come upon with new press media, press briefing, reporting public of Arunachal Pradesh. After the conclusion of successful election, general election to 2024, the party has come up with a new agenda. And in the interest of the party, today we have appointed two working president. One Sri Tami Panguji, working president protocol of Arunachal Democratic Party, and another is Sri Kipan Atunji, working president administration. Along with that, we have appointed Sri Joni Amphoji. Officially, he is a spokesperson today from the Arunachal Democratic Party. So, our motto to come before the press media and conducting this press media is that I would like to introduce our Arunachal Democratic Party in a new phase and a new way with a new beginning. So, I would also like to appeal the people of Arunachal Pradesh to please accept us, and we are very much grateful to you and all those people who have supported us in the concluded General Assembly 2024. We are very much thankful for your love and affection that you have shown us as a vote casted in favor of Arunachal Democratic Party. So, we decide to conclude and continue the new era of Arunachal Democratic Party with the appointment of today's new working president, and also to be the second regional party of Arunachal Pradesh after the PPA. So with this, I would like to appeal Arunachal, the public of Arunachal Pradesh, to please accept us and to make a change in the political scenario of Arunachal Pradesh, to choose us and to approve our ideology as the regional party of Arunachal Pradesh. Thank you very much. Thank you. No, Apangji, to utter some few words in the occasion of appointment of new working president. Sir, please. Working president protocol and newly appointed working president of administration. Working president protocol is Tami Paho, who has got experience in running this party, and also administration is Kipan Atung, former youth president of ADP. Then Mr. Joni Yangpo, spokesperson, who has been doing as a spokesperson, but now officially confirmed spokesperson officially. And then General Secretary and Michael Sudaso, president of West Kameng, ADP president. Luckily, here. Now, with a great pleasure and enthusiastically, I've just appointed them. Seeing their background and dedication and sincerity and honesty of the purpose, after consulting my colleagues, I've appointed them as working presidents. Working president will work for the party for the next 3 years. And they will not be allowed to be interfered by anywhere, but they have to go in the spirit of the party and in the interest of the party.
with total dedication, devotion. Knowing fully, we have given them this very important responsibilities. I hope they'll discharge their responsibility as per expectation made by our people and the Islamic people of Arunachal Pradesh. Arunachal is a 100% tribal dominated area, and they are maintaining ethnicity and maintaining their customary laws, and these people, they used to preserve and protect their own interests. Therefore, I think this new working presidents will come up to your expectation and expectation of the people in this regard. Now, I'll definitely, wherever is required, will cooperate them as and when it is asked for, the service. But I've got great hope and expectation they'll reach to our aspiration. And now, with these words, I once again give them enough strength and courage, at the same time blessing, so that they can walk with great speed to fulfill the expectation, aspiration of the people. They have been always committed to party, to people at thus, and therefore I don't have any doubt. I'll definitely be with always with them. All the best. My best wishes are always with them. अब गेगोंग आपंग जी को मैं नमन के साथ धन्यवाद देता हूँ कि मुझे आज इस काबिल समझा कि मुझे जो प्रेसिडेंट एडमिनिस्ट्रेशन के जो पोस्ट है मुझे सौंपा गया है. मैं उसे बहुत ही दिल से, मैं आपंग साहब को मैं हमारे दिल से फिर से मैं उन्हें धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद दिल से कहते हुए. तो हाल ही में आप लोग ने देखा है, हमारा एडीपी पार्टी ने बहुत ही कम समय में हम लोग ने इलेक्शन कंडक्ट हुआ, और वेस्टर्न में ज़रूर हम लोग का कैंडिडेट नहीं था, लेकिन ईस्टर्न में हम लोग 5 कैंडिडेट कम से कम कॉन्टेस्ट किया, सफलता नहीं हुआ. इसलिए इस पार्टी को मैं आज मुझे अपॉइंटमेंट मिला, तो आज से मैं इस पार्टी को मैं ग्रास रूट से लेके इस पार्टी को मैं आगे बुलंद करने का मैं क्षमता रखूंगा पूरे होश और आवाज से, और अपने ताकत के और अपने दम से मैं हमारे एडीपी के जितने टीम हैं उनके साथ मैं कोऑर्डिनेट करके मैं आगे लेके जाऊंगा इस पार्टी को. इसके साथ में हमारे जो स्टेट का हित में मैं हमेशा स्टेट के हित के लिए भी काम करूंगा. सिर्फ पार्टी में ऐसा होता है कि हम पोस्ट लेने से नहीं होता है, हम प्रेसिडेंट पोस्ट लेकर ऐसा चुपचाप बैठना वो ठीक नहीं होगा. हमारा जो पार्टी का आइडियोलॉजी है मैं उनको मेंटेन करके आगे लेके जाऊंगा, और हमारे जो फाउंडर है मैं उनसे एडवाइस लेके, और हमारा आज के दिन में 2 प्रेसिडेंट बनाया गया है, 1 प्रोटोकॉल प्रेसिडेंट बनाया गया, मैं उनके साथ एडवाइस लेके उनके साथ कोऑर्डिनेट करके हमारे टीम को आगे लेके जाऊंगा. धन्यवाद. क्या क्या प्लानिंग से तब तो आगे जाके आगे आप बोल रहे आगे लेके जाएगा क्या आगे देखिए इसमें आगे हमको पॉलिटिकल पार्टी जो किस लिए है स्टेट का इंटरेस्ट में होता है, तो आगे प्लानिंग तो आप सभी को पता है कि ये पार्टी आगे क्या होगा. जैसा कि 2029 में इलेक्शन होगा तो उसके लिए हम प्रेफर करेंगे आगे. हाँ, जैसे कि अभी आप लोग तो ऐसे अपोजिशन पार्टी खड़ा होगा, तो आप लोग के आगे जाके कुछ इश्यूज में जो रूलिंग पार्टी है उसका अगर वो लोग अच्छा से नहीं करते तो
आप लोग अपना वॉइस रेज करेगा? बिल्कुल, इसके लिए हम अपोजिशन पैदा हुआ है स्पेशली यहाँ में। अभी काफी इश्यूज है जो आज तक सॉल्व नहीं हुआ है, जैसे हमारा FESC बहुत सा इश्यूज है आज, उनको आप सभी को भी पता है, सबको अगर गिन के बताऊं तो समय लग जाएगा। तो हम जितने भी इश्यूज है मैं सारा जनता को ये बता दूं कि आने वाला कल हम ADP पार्टी हमेशा साथ रहेगा और हम लोग का साथ भी रहना। इसके लिए हम रीजनल पार्टी जो निकला है ताकि मनी कार्टल ना हो आने वाला कल और स्टेट करप्शन ना हो, इसके लिए हम रीजनल पार्टी जो निकला हुआ है। तो इसलिए हमारा पार्टी बिल्कुल ऑर्गेनिक पार्टी है और मैं सारा युवाओं को, सारा जितने भी माता पिताओं को यहाँ से मैं एक मैसेज भेजता हूँ कि हमारा पार्टी है, हमारा अरुणाचल में दो रीजनल पार्टी है, एक है PPA, एक है हमारा ADP नया पार्टी है। तो संघर्ष करते जाएंगे और जनता के लिए, हमारा स्टेट के लिए हम आगे बढ़ते रहेंगे, काम करेंगे। सबसे पहले तो मीडिया साथीगण, आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। ADP पार्टी जो कि एक प्रवक्ता होने के नाते जिम्मेवारी ये है कि जो हमारे जो पार्टी में जो भी गतिविधि या तो परिवर्तन या तो कोई नई आकार लेती हैं, कोई दिशा तय करते हैं, तो उनको हम लोग जरूर बताते हैं। तो ऐसे समय में ये मेरा जिम्मेवारी है इनको आपके सम्मुख प्रस्तुत करना और आपके द्वारा जो है समाज में, प्रदेश में, जन जन तक जानी चाहिए आवाज़ जो है। तो ऐसा करके हम आज जो है इस दिवस में हमारा पार्टी में जिस प्रकार से हमारा पार्टी के अध्यक्ष मान्यवर गेगुआ अपांग जी रहे हैं, तो अभी वे इस पार्टी में थोड़ी सी एक परिवर्तन उनके द्वारा ली गई है और इस पार्टी में आज के इस दिवस दो वर्किंग प्रेसिडेंट का नियुक्त करी गई है, जिसमें तामी पांगू जी और किपा नातोंग जी के रूप में हम आज देख रहे हैं। और हम लोग विश्वास कर रहे हैं ये दोनों के अगुवाई में ये पार्टी जो है अपना दिशा जरूर टटोलेंगे और हमारा प्रदेश में जन जन के साथ जुड़ने के लिए और अरुणाचल में एक नई पार्टी होने के साथ साथ एक नया सपना लेके हम लोग प्रदेश में एक अच्छा कार्य करेंगे, प्रदेश के जन जन के हित के लिए, युवाओं के लिए, बुजुर्ग के लिए, महिलाओं के लिए हम लोग काम करना चाहेंगे। तो ऐसे समय में हमारा जो आज परिवर्तन एक नया एक दो वर्किंग प्रेसिडेंट के रूप में जो बनाए हैं उनसे पार्टी उम्मीद उपेक्षा उनसे बहुत हो रही है। जिस तरह से आपने बताया कि जो नया दिशा पर आप काम करने वाले, तो आपको ये पता ही होगा कि जितने भी जो अरुणाचल ही है उसका हर दिशा जो सेंटर की तरफ जाता है, तो उसको बदलने के लिए आपका पार्टी क्या करने वाला है? देखिए, सेंटर से जिस प्रकार से जो भी कार्य होती हैं, जैसे कि आज हम लोग देख रहे हैं भाजपा सरकार जो हमारे प्रदेश में पेमा खांडू साहब के अगुवाई में फिर एक बार तीसरा बार यहाँ हो रही हैं, चल रही हैं, तो ऐसे समय में, लेकिन हम लोग का पार्टी का मानना है, अरुणाचल में लोगों का मानना है, ये बहुत ही बढ़िया तरीके से जनहित के लिए तीन तार्म जो काम हो रही हैं वे हम लोग को सेटिस्फाई नहीं हो रही हैं। तो ऐसे समय में जो हमारा ADP पार्टी है बहुत ही ऑर्गेनिक जो अपना अरुणाचल में ये पार्टी है, तो ये जो हम लोग चाहेंगे कि जो सेंटर से जो वहाँ से जो देख रेख होती है भाजपा सरकार के अगुवाई में, लेकिन हम लोग उसको सेटिस्फाई नहीं है और हमारा जो बहुत ही ऐसे दूर दराज हमारा प्रदेश में लोग क्षेत्र हैं जहाँ लोग सेंटर के जो फायदे हैं उनको प्राप्त नहीं होता है और हम लोग चाहेंगे कि उनकी आवाज़ को हम लोग प्रदेश में पेमा खांडू सरकार के प्रति हम लोग अपने जो आवाज़ है जन जन का हम लोग वहाँ प्रस्तुत करने के लिए हम लोग जरूर तैयार हैं। जैसे कि प्रदेश में हमेशा देखने को मिलता है कि बहुत सारे ऐसे चीज है जिसका ऊपर में मुद्दे है जिसका ऊपर में बात करने के लिए अभी जरूरत है, तो बीइंग ए स्पोक पर्सन ऑफ ADP आप क्या उस पर खुले आम बात कर पाएंगे? देखिए, हमारा डेमोक्रेसी में अभिव्यक्ति की जो आज़ादी है हम सबको पता है, ये हमको मिला हुआ है। तो समाज में, प्रदेश में, सरकार के अंदर हो या तो समाज में जो भी गतिविधि होती हैं उनको प्रत्येक लोगों का ये अभिव्यक्ति की जो आवाज़ जो आज़ादी है हमको जरूर
करनी चाहिए। और एडीपी के प्रवक्ता होने के नाते मैं जरूर ये कह सकता हूँ कि हमारा जो वर्किंग प्रेसिडेंट जो अभी नियुक्त हुई है उनकी अगुवाई में हम लोग आने वाले दिन अगर प्रदेश में लोगों का हित के लिए आवाज़ उठाना पड़े तो संकोच नहीं होगा, हम लोग जरूर हम लोग आगे बढ़ेंगे और अपना आवाज़ जो है हम लोग बुलंद करते रहेंगे।